आज हम बनाएंगे आलू का भुजिया। भुजिया के लिए हम 4-5 आलू ले लिए हैं मीडियम साइज के, और देखिए बारीक बारीक हमने भुजिया काटी है। अब चलिए अब हम गैस पर कढ़ाई चढ़ाते हैं। देखिए गैस पर हम कढ़ाई चढ़ा लिए हैं। अब इसमें हम तेल डालेंगे। हमारा तेल गरम हो गया है। अब इसमें हम लहसुन डालेंगे। प्याज हम नहीं डाल, लहसुन पर ही भुजिया बनाएंगे। लहसुन पर भुजिया टेस्टी लगती है। जीरा डाल देते हैं, सूखी मिर्च 4-5 डाल देते हैं। हमारा लहसुन जीरा ब्राउन हो चुका है। अब हम आलू डालेंगे। देखिए 2 मिनट तो हो गया। अब इसको हम चला कर देखते हैं। भुजिया पकने वाला है। अब इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच हल्दी डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। बाकी हम कुछ नहीं डालेंगे इसमें, सिर्फ गोल की जीरा डालेंगे। 1 चम्मच गोल की जीरा पाउडर डाल दी। बाकी हम कुछ नहीं डालेंगे। और भुजिया देखिए, लहसुन का भुजिया बहुत टेस्टी होती है। आप लोग भी बनाइए और टेस्ट करके कमेंट में बताइएगा कि भुजिया कैसा लगा। और देखिए अभी हम इसको 5 मिनट तक और पकाएंगे, क्योंकि थोड़ा ब्राउन नहीं हुआ है। अभी हम 5 मिनट तक पकाएंगे धीमी गैस पर। देखिए हमारा भुजिया बनकर तैयार हो गया। देखिए कितना बढ़िया हो गया है, ब्राउन ब्राउन। देखिए आप लोग भी इसी तरह से भुजिया बनाइए। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा, भुजिया बनाइए लहसुन पर ही बनाइए। लहसुन पर कुरकुरे भुजिया होता है, लगता है कि हम चिप्स खा रहे हैं। प्याज पर वो हो जाता है, नरम हो जाता है। लेकिन वही भुजिया बनाइएगा लहसुन पर, तो आपको भुजिया टाइट होगा। देखिए लगता है कि बिल्कुल कुरकुरे है। देखिए हमारे तरीक़ा से आप लोग भी बनाकर भुजिया खाइए। और हमारे तरीक़ा से भुजिया बनाकर खाइए। एक बार हमारे तरीक़ा से भुजिया बनाकर आप खाइए, फिर आपको पता लगेगा कि लहसुन पर भुजिया कितनी टेस्टी होता है। दाल चावल के साथ खाइए, रोटी के साथ खाइए, जो चीज़ के साथ खाइए, बहुत टेस्टी भुजिया लगती है लहसुन पर। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।